ओम श्री गणेशाय नमः। आज शोध व दर्द के लिए भयानक घरेलू औषधि। कहीं भी शरीर में दर्द हो या सूजन हो तो 1 चम्मच जीरे को 1 गिलास पानी में उबालें और सहता हुआ तौलिए से निचोड़ करके दर्द वाले स्थान पर रख दें। ऐसा 5 मिनट करें। फिर उसके बाद बर्फ़ के पानी से 1 मिनट उस स्थान पर रख दें। फिर 1 मिनट के बाद वही जीरे का पानी सहता हुआ तौलिए को निचोड़ करके फिर रख दें। ऐसा 5 बार करें। भयानक से भयानक दर्द मिट जाएगा। बोलिए सियापति रामचंद्र की जय। दूसरा, यदि खांसी भयानक आती हो, बच्चे हो, वृद्ध हों या बालक कोई भी हों, तो उनके लिए जीरा 1 चम्मच, आधा चम्मच सौंठ और 1 चम्मच शहद मिला करके चटा दिया जाए तो खांसी में तुरंत आराम मिल जाएगा। बोलिए सियापति रामचंद्र की जय।